गाइस जिस किसी के पास भी स्प्लेंडर है, अगर उसमें ऐसी आवाज़ आ रही है तो आप सर्विस सेंटर या लोकल मैकेनिक को दिखाओगे तो वो आपको बोलेंगे इसमें टाइमिंग चेन का खर्चा है, टाइमिंग चेन चेंज करनी पड़ेगी, पूरा सेट डालना पड़ेगा। इसका तकरीबन 1000 से 1200 रुपये खर्चा आता है। तो वो आप करवाने से पहले एक बार ये जो उसके ऊपर ये जो एक बोल्ट आता है और उसके नीचे ये जो एक बोल्ट आता है, आप उसकी एक बार सेटिंग कर लीजिए। तो उससे 99% ये जो टाइमिंग चेन जैसा आवाज़ है ये बंद हो जाएगा।